Hello everyone. This video is a sample recording from our live streaming classes for GATE and UGCNET. If you want to enroll for the live classes for GATE or UGCNET, please call us on the numbers that is given in this video, or you can also visit our website, which is www.digimentor.com. These live streaming classes are complete comprehensive courses, which is having full thorough coverage of all the previous year question papers as well as the course content for the exam preparation. All the best. Please enjoy the video. Hello everyone. Hi, good evening. So before we proceed further, in yesterday class we have covered so many topics in this chapter number one, which is software process model, right? So now we have covered till component based development, ठीक है, यहां तक हमने complete कर लिया था, right? So in the last class there is two doubts on the topic, which first one is SDLC and the second one is your advantage and disadvantage of increment model, right? So let's first discuss about these two topics and then we will come to the next topic, which is agile process model, right? So please write few points related to SDLC. Although I have covered this topic, so again please cover this topic. Let's write few points related to this. The full form of SDLC is Software Development Lifecycle Model. Software Development Lifecycle Model. This is the full form of SDLC. Now the second point is SDLC is a framework, or you can say structure, followed by a development team within the software organization, ठीक है? Third point is, it consists of detailed plan describing how to develop, maintain and replace specific software, chicken. And the last point related to this is life cycle defines a methodology for improving the quality of software and overall development process. ठीक है? So these are the four points. Let me explain all the points one by one. Right? So the first point is the full form of software development lifecycle model. Now the next point is SDLC एक ऐसा framework है, एक ऐसा structured है, followed by development team within the software organization. मतलब software को बनाने के लिए जो developer team है, वो जिस structure को follow करती है, उस structure का नाम क्या है? SDLC. Simple. Now the next point is it consists of a
detailed plan describing how to develop, maintain and replace specific software. मतलब ये एक ऐसा structure है, ठीक है, जो हमें entire journey जो हम बना रहे हैं एक software को, जो उसके लिए क्या है, useful है. तो it consists of a detailed plan. ये detailed plan consists करता है describing how to develop, कैसे software को बनाना है, कैसे उसे maintain करना है और कैसे replace करना है specific features in the software. Now the last point is life cycle defines a methodology, methods बताते हैं for और improving the quality of software and overall development process. मतलब एक बार ही software आपका develop हो गया, उसके बाद उसकी quality को कैसे enhance किया जाए, कैसे उसको maintain करा जाए, this is also a part of the SDLC. ठीक है, तो इसके अंदर क्या क्या steps हैं, we have already covered all the steps, let me discuss them again. So I'm rubbing it. So the there are some steps like planning, उसके बाद defining, उसके बाद designing, then building or construction, the meaning of both the words is same, उसके बाद testing and then deployment. ठीक है, so these are the steps we followed in the SDLC cycle. पहला क्या है, planning, जहां हम क्या करते हैं, plan करते हैं कि requirements gather करते हैं with the help of customers, जो भी आपका stakeholders हैं. फिर हम defining, फिर उन जो हमने यहाँ requirements, जो भी हमने requirements ली है कहाँ से, स्टेकहोल्डर से, फिर हम उनकी क्या करेंगे, एनालिसिस करेंगे भी कितनी वैलिड है, कितनी पॉसिबल है, जो रिक्वायरमेंट्स कस्टमर ने हमारे सामने रखी है वो सारी रिक्वायरमेंट्स कितनी वैलिड है, उनकी फिर इन रिक्वायरमेंट्स की एनालिसिस करके फिर हम क्या बनाएंगे, एक SRS डॉक्यूमेंट बनाएंगे, जिस डॉक्यूमेंट में सब कुछ रिटर्न फॉर्म में होगा. ठीक है, उसके बाद फिर हम कहाँ जाएंगे, डिजाइनिंग फेज के पास. डिजाइनिंग फेज में एक आर्किटेक्चर बनता है आपके पूरे सॉफ्टवेयर का, यहाँ पर आपका मॉडल बनते हैं, राइट. उसके बाद मॉडल जब हमारा बन गया, उसके बाद हम कहाँ जाएंगे, कंस्ट्रक्शन फेज पे, जहाँ पर क्या होगी आपकी कोडिंग, वो किसी भी लैंग्वेज के अंदर हो सकती है, C++, एनी लैंग्वेज, राइट. कोडिंग के बाद फिर नेक्स्ट फेज इज टेस्टिंग. टेस्टिंग भी बहुत तरह की होती है, टेस्टिंग से बहुत बार क्वेश्चन आते हैं. टेस्टिंग के लिए एक अलग से आपके पास यूनिट है, तो किस तरह की टेस्टिंग होती है, कितने डिफरेंट टाइप्स की टेस्टिंग है, कैसे करते हैं, वो हम टेस्टिंग के उसमें इस चैप्टर में करेंगे कवर. फिर टेस्टिंग के बाद नेक्स्ट स्टेप इज डिप्लॉयमेंट. डिप्लॉयमेंट में मैंने आपको बताया था कि डिलीवरी करना, अपने प्रोडक्ट जो आपने बनाया है वो कस्टमर को डिलीवरी करना इज़ अ पार्ट ऑफ द डिप्लॉयमेंट. फिर अगर हमारी सारी, अगर जो हमने, हमारा जो कस्टमर है वो फुलफिल हुआ हमारे, मतलब सेटिस्फाई हुआ हमारे सॉफ्टवेयर से, तो हम क्या करेंगे, रिलीज कर देंगे अपने सॉफ्टवेयर को. अदरवाइज अगर कोई और चेंज उससे चाहिए तो फिर से ये जो साइकिल है दोबारा से रोटेट करेगी इन द सेम वे. ठीक है, तो दैट्स व्हाई वी से दैट दिस इज अ सॉफ्टवेयर को बनाने के लिए डेवलपमेंट लाइफ साइकिल की तरह ये काम करती है, जब तक एक परफेक्ट सॉफ्टवेयर अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट ऑफ कस्टमर नहीं बन जाता. ठीक है, सो दिस इज ऑल अबाउट द SDLC. आई होप नाउ इट्स क्लियर टू यू. ठीक है, सो एडवांटेज तो यही है, कल हमने जब इंक्रीमेंटल मॉडल किया था तो इंक्रीमेंटल मॉडल एंड इवोल्यूशनरी मॉडल के अंदर क्या डिफरेंस था मेन, जब हम इंक्रीमेंटल मॉडल करते हैं इन दैट केस इन फॉर द इनिशियल स्टेज, राइट, जो जिसे हमने कहा था कि कोर प्रोडक्ट बनाना, सबसे पहला जो इंक्रीमेंट होगा उसमें हम, हमारा क्या बन के आएगा, कोर प्रोडक्ट. अब कोर प्रोडक्ट के लिए वी नीड क्लियर रिक्वायरमेंट्स, हमें क्लियर रिक्वायरमेंट्स की ज़रूरत होगी तभी हमारा कोर प्रोडक्ट बनेगा. हालांकि बाद में जब उसको अपडेशन, हमें कुछ करनी है, कुछ अपग्रेड करना है उसके वर्जन को, फिर हम अकॉर्डिंग टू द डिमांड ऑफ द यूजर्स वी विल अपडेट इट. बट फॉर द स्टार्टिंग पर्पज वी नीड अ प्रॉपर रिक्वायरमेंट्स, क्लियर रिक्वायरमेंट्स. बट इफ वी टॉक अबाउट द इवोल्यूशनरी मॉडल, इन दैट केस if you have unclear requirements or customer is confused related to the requirements, then it's fine. हम उसमें भी एक prototype model बना देते हैं अपनी तरफ से,
अगर वो कस्टमर को लगेगा कि इट्स अप टू द मार्क, जो मैं चाहता हूँ वैसा ही मॉडल है, तो इट्स फाइन, वो उसको जस्ट थ्रो इट अवे एंड दोबारा से फिर वो बनाएगा. बट मेन डिफरेंस इवोल्यूशनरी और इंक्रीमेंटल में यही था कि स्टार्टिंग मॉडल बनाने के लिए इंक्रीमेंट में आपको क्लियर रिक्वायरमेंट्स चाहिए, और इवोल्यूशनरी में अगर अनक्लियर रिक्वायरमेंट्स भी है कस्टमर की साइड से, देन इट इज ऑल्सो फाइन. हम एक प्रोटोटाइप मॉडल बनाएंगे जो कि हम जिसे हम कहते हैं एडहॉक मॉडल, ठीक है, तो उससे भी हम आगे अपने सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट प्रोसेस को बना सकते हैं. ठीक है, तो उसी अगर हम देखे जाए देख सकें तो यहीं से हमारी डिसएडवांटेज और एडवांटेज निकल के आती है. ठीक है, सो लेट्स राइट फ्यू एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज ऑफ इंक्रीमेंट मॉडल. मोर फ्लेक्सिबल, फ्लेक्सिबल बोल सकते हैं क्योंकि एक्टिव पार्टिसिपेशन है यूजर का. अगर यूजर को लगे कि मुझे और एडिशनल फंक्शनैलिटीज में एड ऑन करनी है तो दैट्स फाइन, हम कर सकते हैं नेक्स्ट इंक्रीमेंट मॉडल में. ठीक है, नेक्स्ट इंक्रीमेंट करके. नाउ द नेक्स्ट वन इज ईजियर टू मैनेज, ईजियर टू मैनेज रिस्क. मतलब रिस्क को मैनेज करना ईजी है. ईजी क्यों है? क्योंकि अगर मान लो एट द एंड इफ वी फाउंड देयर इज अ रिस्क या कोई रिस्क फैक्टर है, वी विल स्टार्ट विद अनदर इटरेशन. ठीक है, तो दिस इज हाउ, मतलब ऐसा नहीं होगा कि पूरा का पूरा हमारे पास ये है ये खराब हो जाएगा, मतलब सॉफ्टवेयर फेल हो जाएगा. नाउ द नेक्स्ट वन इज जनरेटिंग वर्किंग सॉफ्टवेयर क्विकली. ये वाला जो थर्ड वाला पॉइंट है ना, ये मतलब दिस पॉइंट विल टेल यू द स्पेशलिटी ऑफ द इंक्रीमेंटल मॉडल. मतलब क्यों बता रहा है कि जनरेटिंग वर्किंग सॉफ्टवेयर क्विकली. इवोल्यूशनरी मॉडल के अंदर मॉडल क्विकली रेडी हो जाता है, बट वो वर्किंग मॉडल नहीं होता, वो एक प्रोटोटाइप मॉडल होता है, राइट. बट यहाँ पर जो हम फर्स्ट इंक्रीमेंट करेंगे, जितनी भी रिक्वायरमेंट्स है बट वो क्लियर होनी चाहिए, तो हम बहुत जल्दी क्विकली वी जनरेट अ वर्किंग सॉफ्टवेयर. ठीक है, सो दीज आर द एडवांटेजेस ऑफ इंक्रीमेंट मॉडल. नाउ लेट सी द डिसएडवांटेज ऑफ द इंक्रीमेंट मॉडल. ठीक है, सो फर्स्ट डिसएडवांटेज क्या होगी कि नीड्स अ क्लियर डेफिनेशन ऑफ होल सिस्टम बिफोर इट कैन ब्रोकन डाउन एंड बिल्ड इंक्रीमेंटली. ठीक है, एंड द सेकेंड पॉइंट इज टोटल कॉस्ट हाई रहेगी देन वाटरफॉल मॉडल. ऐसा क्यों? सो दीज टू आर द मेजर डिसएडवांटेज ऑफ इंक्रीमेंटल मॉडल. नाउ लेट्स सी द फर्स्ट डिसएडवांटेज. इट इज नीड्स अ क्लियर डेफिनेशन ऑफ होल सिस्टम बिफोर इट कैन ब्रोकन डाउन बिल्ड इंक्रीमेंटली. ठीक है, तो मतलब कोर प्रोडक्ट के लिए हमें क्लियर रिक्वायरमेंट्स की जरूरत होती है. दूसरा पॉइंट क्या है? टोटल कॉस्ट हाई देन वाटरफॉल मॉडल. अब इतने सारे इंक्रीमेंट्स, बार बार यूजर की मतलब एक्टिव पार्टिसिपेशन रहेगा, तो उससे क्या प्रॉब्लम आएगी कि बार बार वो फिर मॉडिफिकेशन के लिए बोलेगा, तो उस केस में हम अप जो सॉफ्टवेयर को बनने के लिए जो जितना टाइम चाहिए था उससे ज़्यादा लग जाएगा, तो उससे क्या होगी, हमारी जो कॉस्ट है वो भी इफेक्ट करेगी, राइट. आई होप नाउ इट्स क्लियर. लेट्स मूव टू द नेक्स्ट. समटाइम्स दे आस्क क्वेश्चन फ्रॉम दिस टॉपिक ऑल्सो. ठीक है, बहुत ईजी टॉपिक है, ऐसा कुछ कुछ नया नहीं है इस टॉपिक में, विच इज़ सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट. ठीक है, तो अ सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट इज द कंप्लीट प्रोसीजर ऑफ सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट फ्रॉम रिक्वायरमेंट गैदरिंग टू टेस्टिंग एंड मेंटेनेंस कैरिड आउट अकॉर्डिंग टू द एग्जीक्यूशन मेथोडोलॉजीज इन अ स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम टू अचीव द इंटेंडेड सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट. ठीक है, तो जो आपका सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट है, ये हम इसमें सिर्फ सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट को डिफाइन किया हुआ है कि जो सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट है वो सिर्फ इतना नहीं है कि इट्स अ कंप्लीट जर्नी फ्रॉम द रिक्वायरमेंट फेज टू डिलीवरी फेज टू मेंटेनेंस फेज. ठीक है, तो एवरीथिंग इज गोइंग टू बी कवर्ड इन द सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट, बट फिर उसकी मैनेजमेंट कैसे करनी है वी विल सी इन
this topic, right? So just please write few points related to the software project management, then I will explain you. So a software project is the complete procedure of software development from requirement gathering to testing and maintenance . Now the next point is need of software project management. ठीक है, तो सबसे पहले सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट एक कंप्लीट प्रोसीजर होता है किसी भी सॉफ्टवेयर को बनाने के लिए, रिक्वायरमेंट इकट्ठी करने तक से लेके टू टेस्टिंग करने तक एंड मेंटेनेंस करने तक. मेंटेनेंस कहाँ पर होती है? जब हम एक सॉफ्टवेयर को डिलीवर कर देते हैं टू द कस्टमर स्टेक होल्डर, और उसके बाद फिर मेंटेनेंस स्टार्ट होती है किसी भी सॉफ्टवेयर की. ठीक है, तो नेक्स्ट पॉइंट इज नीड ऑफ सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट. मतलब अगर एक सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट है हम बना रहे हैं तो उस केस में हमें क्यों जरूरत है सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट की. ठीक है, तो प्लीज राइट डाउन फ्यू पॉइंट्स. इट इज असेंशियल पार्ट ऑफ सॉफ्टवेयर ऑर्गेनाइजेशन टू डिलीवर क्वालिटी प्रोडक्ट . सेकेंड पॉइंट इज कीपिंग द कॉस्ट विद इन क्लाइंट बजट एंड द थर्ड पॉइंट इज डिलीवर द प्रोजेक्ट एज पर स्केड्यूल्ड. ठीक है, तो मतलब हमें एक सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट के टाइम पे, कोई सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट डेवलपमेंट हम कर रहे हैं तो वहां पर हमें सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट की क्यों जरूरत है. वी हैव थ्री पॉइंट्स कि जब भी हम कोई सॉफ्टवेयर को डेवलप कर रहे हैं तो उसकी क्वालिटी एक तो अच्छी होनी चाहिए. द क्वालिटी ऑफ द सॉफ्टवेयर वी बिल्ड should be you know very good quality. Now the second point is keeping the cost within the client budget. ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप एक सॉफ्टवेयर बना रहे हो और आपने इतना ज़्यादा टाइम लगा लिया या फिर इतने ज़्यादा आपने टीम मेम्बर्स को इन्वॉल्व कर लिया कि जितनी उसकी स्टेक होल्डर की जितनी कॉस्ट थी आप उससे भी यू नो ऊपर जा चुके हो. ठीक है, तो आपको उस बजट के अंदर रहकर उस सॉफ्टवेयर को डेवलप करना है, तो ये चीज ये पॉइंट भी इम्पॉर्टेंट है. नाउ द नेक्स्ट वन इज डिलीवर द प्रोजेक्ट एज पर द स्केड्यूल. ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने यू नो एट द टाइम ऑफ रिक्वायरमेंट जब गैदरिंग हो रही थी तब स्टेक होल्डर ने कहा कि आई हैव ओनली टू मंथ्स में आई नीड दिस प्रोजेक्ट. सो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने 3 months कर दिया या 4 months कर दिया, राइट? सो इन दिस केस तो टाइम से प्रोजेक्ट की डिलीवरी करना इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. तो ये जो तीन ऐसे हमारे पास पॉइंट्स हैं जिनकी वजह से हमें प्रोजेक्ट सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इज कम्स इनटू द पिक्चर, इसलिए हमें ज़रूरत पड़ी सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट की. ठीक है, नाउ लेट्स टॉक अबाउट फ्यू पॉइंट्स रिलेटेड टू द सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट. सो आई एम गोइंग टू रब इट. सो किसी भी प्रोजेक्ट को मैनेजमेंट के लिए व्हाट वी नीड, वी नीड वन पर्सन, जिसे हम कहेंगे सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजर. ठीक है, तो जो पूरी प्रोसेस हो रही है उसको जो मैनेज करेगा इज द रिस्पॉन्सिबल पर्सन एंड वी कॉल दिस पर्सन अ सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजर. ठीक है, तो जो आपका अ सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजर होगा, अ सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजर इज अ पर्सन who
undertakes the responsibilities of executing the software project, of executing the software project. ठीक है, मतलब सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजर वो पर्सन होगा जो कि रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा कि जो ये पूरा सॉफ्टवेयर है जिसे हम बना रहे हैं वो विद इन अ बजट, विद इन विद अ गुड क्वालिटी एंड अकॉर्डिंग टू द यू नो डेडलाइंस वो बनेगा और उसको हम प्रॉपरली उस तरीके से हम उसको एग्जीक्यूट करवाएंगे. सो ही इज़ द रिस्पॉन्सिबल पर्सन फॉर ऑल दिस. ठीक है, नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज प्रोजेक्ट मैनेजर क्लोजली मॉनिटर्स द डेवलपमेंट प्रोसेस, प्रिपेयर्स एंड एग्जीक्यूट्स वेरियस plans, arrange resources and maintenance and maintain communication among all team members. ठीक है, so these are the two points related to the software project manager. तो जो सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजर होगा वो क्या करेगा, प्रोजेक्ट को जो प्रोजेक्ट मैनेजर होगा वो क्लोजली मॉनिटर करेगा द डेवलपमेंट प्रोसेस. मतलब जो आप सॉफ्टवेयर बना रहे हो उसकी प्रोसेस, जो उसको बनाने का जो प्रोसेस है वो किस स्पीड में चल रही है, कैसे चल रही है. प्रिपेयर करेगा एग्जीक्यूट प्लान्स, मतलब अगर लगे कि अगर ठीक है कहीं कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम है या कुछ ऐसी टीम है जो अच्छे से काम नहीं करी तो अकॉर्डिंग टू दिट कि वो मीटिंग्स रखेगा, प्लान बनाएगा, अरेंज करेगा रिसोर्सेज, अगर कहीं पर रिसोर्सेज की कमी है तो ही इज़ द रिस्पॉन्सिबल पर्सन हु अरेंज द रिसोर्सेज ऑल्सो एंड मेंटेन करेगा कम्युनिकेशन अमंग द ऑल टीम मेंबर्स. अगर किसी भी टीम मेंबर को कोई प्रॉब्लम है तो वो उससे जाके कम्युनिकेट डायरेक्टली कर सकते हैं. राइट, सो द थर्ड पॉइंट इज फ्यू रिस्पॉन्सिबिलिटीज आई गेस एक बारी आपको देखने से लगेगा कि दिस टॉपिक इज वेरी इजी. आई डोंट कि देर इज नो नीड टू राइट ऑल दिस पॉइंट्स, वी ऑलरेडी नो, बट इन एग्जाम यू नेवर नो व्हाट दे कैन आस्क. ठीक है, तो यू हैव टू कॉन्सेंट्रेट ईच एंड एवरी टॉपिक. जो ऑलरेडी पूछे गए हैं वो तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और जो अभी एडिशनली जो टॉपिक्स अभी ऐड हुए हैं स्पेशली इन चैप्टर नंबर वन उन्हें तो बहुत अच्छे से करना ही है क्योंकि वो नए टॉपिक हैं तो देर इज़ अ हाई चांस दे कैन आस्क क्वेश्चन फ्रॉम दिस एरिया. जितना हमने कल की क्लास में किया था दे आर ओल्ड मॉडल्स. जैसे कि आज हमने क्लास में क्या किया कि SDLC सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल मॉडल्स. ठीक है, इसमें हमने वी हैव सम एक्टिविटीज, वी हैव सम स्टेप्स जिससे जिन स्टेप्स को फॉलो करके हम एक सॉफ्टवेयर मॉडल को रेडी करते हैं. ठीक है, तो जो हमने कल की क्लास में किया थे वो सब क्या थे, क्लासिक मॉडल्स थे. तो जो हम पहले जो कंपनीज थी वो उन्हें यूज़ करती थी, बट नाउ अ डेज रिक्वायरमेंट्स आर चेंज, यू नो सराउंडिंग एनवायरमेंट इज चेंज. सो हमारा क्या है कि वी डोंट हैव अ स्टैटिक रिक्वायरमेंट्स. ठीक है, अभी स्टैटिक रिक्वायरमेंट्स वी डोंट हैव. अगर हम कोई प्रोजेक्ट बनवाने जा रहे हैं तो स्टार्टिंग के लिए भी इट्स फाइन कि हमारे पास कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं, बट ऐसा हो सकता है कि विद द टाइम बीइंग द रिक्वायरमेंट्स इज गोइंग टू बी चेंज. तो इन दैट केस वी डोंट नीड दिस टाइप ऑफ क्लासिक मॉडल्स लाइक स्पाइरल मॉडल, इवोल्यूशनरी मॉडल्स, वाटरफॉल मॉडल्स. वी नीड सम मोर एडवांस्ड मॉडल्स. ठीक है, तो NIELIT ने क्या किया है कि जो सिलेबस था इन दैट सिलेबस ओनली द क्लासिक मॉडल्स आर द पार्ट ऑफ दिस SDLC. नाउ वी हैव यू नो द लेटेस्ट मॉडल्स जो कंपनीज यूज कर रही हैं, स्पेशली द एजाइल. यू हर्ड दिस नेम एजाइल. ठीक है, एजाइल
तो इस एजाइल मॉडल्स हम आजकल यूज़ कर रहे हैं कंपनीज में, और एनटीए भी यही चाहती है कि जो अगर हम सब्जेक्ट्स पढ़ रहे हैं तो उसमें हमारे जो करंट ट्रेंड्स हैं, करंट टेक्नोलॉजीज हैं जो अभी हैं, तो वो भी साथ में इंट्रोड्यूस हो, ताकि साइड बाय साइड जो आसपास जो हमारी जो कंपनीज हैं, जो भी हमारे आसपास जो भी टेक्नोलॉजीज नहीं यूज़ हो रही, वी शुड अवेयर ऑफ इट. एंड यू ऑलरेडी सीन दैट इन द लास्ट एग्जाम दे कंडक्टेड इन डिसम्बर 2018, दे हैव ऑलरेडी आस्क सो मेनी क्वेश्चन फ्रॉम द करंट टेक्नोलॉजीज लाइक हडूप, माइनिंग, एवरीथिंग, राइट? एवरी टॉपिक दे हैव कवर्ड, दोज आर रिलेटेड टू द करंट टेक्नोलॉजीज. So my advice to you, after completion of this particular topic, this is the old topic, ये आपके last syllabus में भी था, old syllabus में भी था, but जो हम next topics अब करेंगे, agile models, let's suppose scrum, crystal, so all these are the new topics and these are related to the न्यू टेक्नोलॉजीज. जो भी न्यू टेक्नोलॉजीज, जो भी नए मॉडल्स हैं हमारे आई टी कंपनीज में यूज़ हो रहे हैं, जो भी कंपनीज उनके यूज़ कर रही है, तो वो उसके ऊपर बेस्ड है, राइट? सो देर विल बी हाई चांस, देर इज़ नॉट श्योरिटी नहीं है, बट देर इज़ अ हाई चांस इफ दे एड एनी टॉपिक इन द सॉफ्टवेयर, देन इन द सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, देन आई थिंक उसका पर्पज़ यही हो सकता है कि उन्होंने ऐड किया है, तो देर इज विल बी हाई चांस कि वो उनसे क्वेश्चन पूछे. तो यू शुड, my suggestion is please don't skip all these topics, right? Although the resources of all these topics is very less in the internet, any book, right? But I will provide the detailed information of all these topics, right? So now let's come to this topic only. After this we will going to discuss all the latest technologies, all the latest models we use nowadays, right? So few responsibilities. Now the next point of software project management is few responsibilities that a project manager, few responsibilities of project manager is, ठीक है? तो सबसे पहला है managing people, and the second one is managing project. These two responsibilities on the shoulder of your project manager. सबसे पहले है तो कि managing people, लोगों को manage करना, उस उनमें कौन कौन होगा, project leader हो सकता है, क्योंकि अगर project leader, अगर आप प्रोजेक्ट मैनेजर को अगर रिपोर्ट करेगा तो प्रोजेक्ट लीडर के नीचे बाकी सारी टीम होगी, तो जो ऑर्डर प्रोजेक्ट मैनेजर उसे देगा तो वो ऑर्डर वो बाकी लोगों को स्प्रेड कर देगा. तो डायरेक्टली वो किसे, प्रोजेक्ट मैनेजर किससे कॉन्टेक्ट करेगा, प्रोजेक्ट लीडर से. एंड द नेक्स्ट वन इज स्टेक होल्डर्स, जो भी आपके एंड यूजर्स हैं, जो भी आपके कस्टमर्स हैं, उन सबसे के साथ मैनेज करेगा, ठीक है? फिर है मैनेजिंग प्रोजेक्ट. मैनेजिंग प्रोजेक्ट में भी वी हैव थ्री पॉइंट्स, राइट? फर्स्ट इज डिफाइनिंग एंड सेटिंग अप प्रोजेक्ट स्कोप. थर्ड सेकंड पॉइंट इज रिस्क एनालिसिस at every phase, and the third topic and the third point is managing project management. This is a short form of management, please don't mind it, this shortage of spaces here, so that's why I'm just writing the short forms activities, ठीक है? So I'm going to read out for you. The first point is defining and setting up the project scope. मतलब आपका जो project manager होता है उसकी बहुत सारी responsibilities है. The major two responsibilities हैं, एक तो लोगों को manage करना. अब वो किसको करेगा? पूरी team है हमारे पास, पूरी team को थोड़ा manage करेगा. दो main persons हैं in this whole software project development
प्रोसेस में कौन कौन है, एक तो स्टेक होल्डर्स जो आपके कस्टमर हैं उससे डायरेक्ट कॉन्टेक्ट करेगा, एंड दूसरा कौन है प्रोजेक्ट लीडर, लीडर के नीचे सारी टीम्स हैं तो सीधा वो लीडर के साथ कॉन्टेक्ट करेगा, फर्स्ट पॉइंट. सेकेंड पॉइंट इज मैनेजिंग प्रोजेक्ट. प्रोजेक्ट को मैनेज करने के लिए क्या 3 पॉइंट्स है उसके पास, डिफाइनिंग एंड सेटिंग अप प्रोजेक्ट स्कोप. प्रोजेक्ट का स्कोप कितना है वो सब कौन डिफाइन करेगा, आपका प्रोजेक्ट मैनेजर. ठीक है, फिर रिस्क एनालिसिस. हर एक फेज के बाद जितने भी हम फेजेस को कवर करेंगे जो हमने SDLC के अंदर किए हैं, जैसे रिक्वायरमेंट गैदरिंग है, फिर डिजाइनिंग है, इम्प्लीमेंटेशन है, टेस्टिंग, हर फेज के बाद रिस्क की एनालिसिस खुद से कौन करेगा, आपका प्रोजेक्ट मैनेजर. फिर है मैनेजिंग प्रोजेक्ट मैनेजमेंट एक्टिविटीज. प्रोजेक्ट को डिलीवर करने के बाद मेंटेनेंस की एक्टिविटीज में जो पार्टिसिपेट करेगा वो भी प्रोजेक्ट मैनेजर होगा. ठीक है, सो वी हैव, दिस इज ऑल अबाउट द सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट. नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट topic, which is agile process models. It's very important, please pay attention to this topic. This is a new topic they have added in your syllabus, so please note down every single point I have discussed, I'm going to discuss with you. So the topic name is agile process model. Okay, topic name is agile development models. Agile development models. पहले क्या टॉपिक थे हमारे पास, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट मॉडल्स. अब क्या एड ऑन हो गया है, एजाइल डेवलपमेंट मॉडल. सो लेट्स फर्स्ट सी व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस वर्ड एजाइल, देन वी विल सी द होल डेफिनेशन ऑफ दिस. तो एजाइल का मतलब होता है रिस्पोंड टू चेंजेस. जितने भी चेंजेस आ रहे हैं, एबिलिटी टू रिस्पोंड द चेंजेस, ठीक है, उसका मतलब क्या होता है एजाइल, राइट. सो आई विल राइट फर्स्ट पॉइंट फॉर यू, यू ऑल्सो राइट इन योर नोटबुक. So it is in software development process, the term agile means the ability, the ability to respond to changes. Please underline this line, क्योंकि उसके बाद जितने भी models होंगे वो इसी के ऊपर based होंगे कि agile को हम क्यों लेके आए. Although we have different development models, but why we introduce the agile model? Because it is agile के अंदर ये ability है to respond to changes. मतलब कहीं भी कोई भी changes आए, environment में आए, या फिर एक डेवलप एक यू नो यू कैन से दैट कि एक सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट हो रही है, एक प्रोसेस सॉफ्टवेयर को बनाने की प्रोसेस हो रही है, उसके अंदर लेट्स सपोज कुछ टीम मेंबर्स काम कर रहे थे बट ड्यू टू सम प्रॉब्लम्स, ड्यू टू सम रीजंस दे जस्ट क्विट द प्रोजेक्ट. उस केस में कैसे सॉफ्टवेयर टाइम से डिलीवर करेंगे अगर अभी हायरिंग हम नहीं कर सकते इन दैट केस, तो इस तरह की चेंजेस आ गई. या फिर एकदम से मतलब कस्टमर ने ही मतलब अपने जितने भी चेंजेस थे उनको ही दोबारा से मोल्ड करके या फिर कुछ डिफरेंट चेंजेस हमें बता दिए एट द मिडल ऑफ द सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट प्रोसेस. सो इन दैट केस हाउ वी टैकल विद ऑल दिस चेंजेस. क्लासिक जो मॉडल्स थे, जो भी हमारे पुराने मॉडल्स थे, उनके अंदर कोई भी चेंजेस लेके आना इट्स वेरी डिफिकल्ट. ठीक है, दोबारा से या तो प्रोटोटाइप मॉडल बनाओ और फिर दोबारा से इटरेटिव वर्जन में आप यूज़ करो, ठीक है, वो दोबारा से, या फिर उसको थ्रो इट अवे एंड देन यूज इट विद यू नो विद न्यू मॉडल. सो ये सारी प्रॉब्लम्स थी, तो दैट्स व्हाई वी यू नो वी मूव टू द नेक्स्ट मॉडल विच इज एजाइल डेवलपमेंट मॉडल. दिस इज द मीनिंग ऑफ दिस एजाइल. नाउ द नेक्स्ट पॉइंट रिलेटेड टू दिस इज, प्लीज राइट डाउन ऑल द पॉइंट्स. ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो आगे आने वाले जो मॉडल्स हैं वो इसी के ऊपर बेस्ड होंगे. It's going to be like, I will explain you later, but first write all the points. It is an
iterative and incremental model. इंक्रीमेंटल प्रोसेस मतलब ये भी हमारा जैसे कि जब हमारी रिक्वायरमेंट चेंज होती थी जो हमारे पुराने वाले मॉडल्स थे उसमें भी अगर रिक्वायरमेंट्स चेंज होती थी तो हम क्या करते थे अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट्स जो भी यूजर की तरफ से आए दोबारा से इंक्रीमेंटल मॉडल के अंदर उस प्रोसेस को चलाते थे. तो इस केस पे भी ऐसा ही है, हम इटरेटिव एंड इंक्रीमेंटल प्रोसेस को अप्लाई करेंगे. ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इज डायरेक्ट collaboration with customers. ठीक है, a team of software developers published the Agile Manifesto 2001 highlighting the importance of the development. Team accommodating changing requirements and customer evolution इन्वॉल्वमेंट. ठीक है, सो फर्स्ट पॉइंट इज इन सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट द टीम एजाइल मीन्स द एबिलिटी टू रिस्पॉन्ड टू चेंज. आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन यू. नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज इट इज एन इटरेटिव एंड इंक्रीमेंटल प्रोसेस लाइक वी ऑलरेडी डिस्कस दिस पॉइंट इन आवर प्रीवियस मॉडल्स. एंड द थर्ड पॉइंट इज डायरेक्ट कोलैबोरेशन विद कस्टमर्स. जैसे कि कुछ ऐसे हमारे पास पहले के जो पुराने वाले जो हमारे मॉडल्स थे उसके अंदर कुछ मॉडल्स ऐसे थे जहाँ पर एक्टिव पार्टिसिपेशन नहीं होता था यूजर्स का, कुछ में होता था कुछ में नहीं होता था. जैसे वाटरफॉल मॉडल में देयर इज नो एक्टिव पार्टिसिपेशन ऑफ यूजर्स, बट इन दिस मॉडल जितने भी मॉडल्स हम इसके अंदर करेंगे उन सब के अंदर डायरेक्ट एक्टिव पार्टिसिपेशन होगा कस्टमर्स का. ठीक है, नाउ लेट्स सी द नेक्स्ट पॉइंट, फोर्थ पॉइंट. फोर्थ पॉइंट इज अ टीम ऑफ सॉफ्टवेयर. दिस इज अ टीम ऑफ सॉफ्टवेयर डेवलपर्स. जितने भी जो टीम थी सॉफ्टवेयर डेवलपर्स की पब्लिश दी एजाइल, प्लीज अंडरलाइन दिस वर्ड एजाइल मैनिफेस्टो. अभी एजाइल मैनिफेस्टो क्या होता है? मैनिफेस्टो इट मीन्स दैट पॉलिसी. ठीक है, पॉलिसी बनाई 2001 के अंदर और उस पॉलिसी में क्या हुआ, हाईलाइटिंग द इम्पोर्टेंस ऑफ द डिवेलपमेंट टीम. डेवलपमेंट टीम किसी भी सॉफ्टवेयर को डिवेलप करने के लिए उनकी इम्पोर्टेंस उसमें बताई गई, हाईलाइट किया गया. अकोमोडेटिंग चेंजिंग रिक्वायरमेंट, कि अगर रिक्वायरमेंट्स में चेंज आ जाए तो उसे कैसे अकोमोडेट किया जाता है. एंड कस्टमर इन्वॉल्वमेंट, अगर बार बार कस्टमर की इन्वॉल्वमेंट हो किसी भी सॉफ्टवेयर को बनाने के लिए तो हाउ वी कैन टैकल. ठीक है, तो नाउ लेट्स सी कि व्हाट आर द डिफरेंट एजाइल मैनिफेस्टो. उन प्रिंस मैनिफेस्टो एक पॉलिसी होती है, फिर प्रिंसिपल आप कह सकते हो जो कि हमें अप्लाई करने हैं while developing any software project. ठीक है, तो now let's see the different agility principles. So we have almost 12 principles. So write it down in a notebook, 12 principles. In 12 principles को जो complete team है, जो whole team है software development के लिए, वो इन स्टेप्स को क्या करती है, फॉलो करती है. क्या करती है? फॉलो करती है इन प्रिंसिपल्स को. इन वाइल कीपिंग ऑल द प्रिंसिपल इन माइंड दे डेवलप एनी सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट. ठीक है, तो टॉपिक का नाम है एजाइलिटी प्रिंसिपल्स.
ठीक है. तो फर्स्ट पॉइंट इज सेट. फर्स्ट राइट ऑल द पॉइंट्स, ऑल द 12 पॉइंट्स, देन आई विल एक्सप्लेन यू. सेटिस्फाई द कस्टमर. Second is welcome changing environment. Sorry, it's not changing requirements. Third point is deliver working software frequently. Deliver working software frequently. Fourth point is build projects around motivated individuals. ठीक है. फिफ्थ पॉइंट इज सस्टेनेबल डेवलपमेंट. सिक्स पॉइंट इज business people and developers must work together daily throughout the project. Let me explain you these first six points, then I will write all the rest of the points. So the first point is, मतलब ये agility principles क्या होते हैं कि देखो कभी भी आप पहले वाले जो models थे, but nowadays in companies, in a big companies we use the agile development models. किसी भी software को develop करने के लिए जो big companies है वो कौन से वाले model को use करती हैं? Agile development models को use करती है, first thing. Now the second thing is कि जब भी हम किसी भी model को ready कर रहे हैं, बना रहे हैं, तो हमें इन six principle, not six, 12 principle को follow करना है. जितने भी members हैं they will follow all the 12 principles, right? So पहला principle आपको क्या बताता है कि satisfy the customers. मतलब किसी भी team के लिए सबसे जो foremost priority होगी वो क्या होगी? Satisfaction of customers. ठीक है. तो highest priority is to satisfy customers through daily, through early and continuous delivery. मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपके पास अगर एक पर्टिकुलर एक कंपनी से बार बार प्रोजेक्ट आ रहे हैं तो ऐसा नहीं कि आप बहुत डिले प्रोजेक्ट्स आप प्रोवाइड कर रहे हो या कुछ भी, या फिर आप उनकी रिक्वायरमेंट्स आप ध्यान से नहीं सुन रहे हो. एंड यू नो, तो इन दीज केसेस सबसे पहले जो आपकी फॉरमोस्ट प्रिंसिपल होना चाहिए वो क्या होना चाहिए? सेटिस्फाई द कस्टमर्स. सेकेंड वन इज वेलकम चेंजिंग रिक्वायरमेंट्स. अगर ऐसा नहीं होना चाहिए कि अगर यूजर बार बार अपनी रिक्वायरमेंट्स को चेंज कर रहा है तो यू जस्ट गेट यू नो कि आप थोड़े फ्रस्ट्रेटेड हो जाओ या इरिटेटेड हो जाओ कि वाई यू आर यू नो चेंजिंग योर रिक्वायरमेंट्स अगेन एंड अगेन लाइक दिस. ठीक है. तो ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए. अगर यूज़र आपको रिक्वायरमेंट्स चेंज करने के लिए बोल रहा है तो यू हैव टू चेंज इट. नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज डिलीवर वर्किंग सॉफ्टवेयर फ्रिक्वेंटली. डिलीवर वर्किंग सॉफ्टवेयर फ्रिक्वेंटली, जल्दी से जल्दी अपने वर्किंग सॉफ्टवेयर को आपको डिलीवर करना चाहिए. उसके बाद है फोर्थ पॉइंट, बिल्ड प्रोजेक्ट्स अराउंड मोटिवेटेड इंडिविजुअल्स. ठीक है.
उन्हीं के आसपास आपको प्रोजेक्ट को डेवलप करना चाहिए जो कि मोटिवेटेड हो. ऐसा ना हो कि आपको डेडलाइंस पे काम करना है और कुछ आपके टीम में ऐसे लोग हैं जिसको कह रहे हैं कि ओ नाउ इट्स अ 5 PM आई हैव टू गो लाइक दिस विदाउट टेकिंग केयर ऑफ डेडलाइंस एंड ऑल. तो मोटिवेटेड, या फिर कुछ ऐसे लोग होते हैं जो कहते हैं कि आई थिंक इट्स नॉट गोइंग टू बी वर्क, ठीक है ये काम शायद ना हो, राइट. इस तरह के लोगों के साथ आपको काम नहीं करना चाहिए, तो इस चीज़ का भी केयर रखना चाहिए. तो एजाइलिटी डेवलपमेंट मॉडल्स ने अपने टीम को सबसे पहले ये प्रिंसिपल्स वो उनको फॉलो करवाते हैं कि जस्ट रीड आउट ऑल द प्रिंसिपल, यू हैव टू वर्क ऑन इट, ठीक है. उसके बाद सस्टेनेबल डेवलपमेंट. सस्टेनेबल डेवलपमेंट में जैसे कि लेट्स सपोज हम एक प्रोजेक्ट, जो बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं इट विल टेक 1 year, 2 year या फिर 6 months इस तरह का टाइम ले लेते हैं. तो उस केस में क्या होता है कि हम अलग अलग से अपने टास्क रखते हैं कि फर्स्ट मंथ में हमें 20% काम को फिनिश कर देना चाहिए, ठीक है. हम इस तरह के कंपनी में क्या करते हैं, कंपनी में क्या करते हैं कि अगर एक प्रोजेक्ट है तो उसको वो मंथ्स वाइज डिवाइड कर लेंगे, फिर क्या करेंगे 20% वर्क हमारा हो जाना चाहिए. तो नेक्स्ट मंथ में ऐसा नहीं होना चाहिए कि नेक्स्ट मंथ में 40% या फिर उससे ज़्यादा काम कम्प्लीट होना चाहिए. ऐसा नहीं हो कि सिर्फ और सिर्फ 10% काम ही हुआ है. तो सस्टेनेबल मतलब एक इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपकी डेवलपमेंट हो, ठीक है. उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है वो क्या है, बिजनेस पीपल, जो भी बिजनेस पीपल हैं और डेवलपर्स हैं बनाने वाले, मस्ट वर्क टुगेदर अर्ली थ्रू आउट द प्रोजेक्ट. पूरी टीम, चाहे वो डेवलपर टीम है, चाहे वो रिक्वायरमेंट को गैदर वाली टीम है या बिजनेस वाले लोग हैं, ऑल ऑफ देम शुड वर्क टुगेदर. ऐसा नहीं होना चाहिए कि रिक्वायरमेंट गैदर की एंड दे से कि ओके आवर वर्क इज गोइंग टू बी डन, नाउ वी आर जस्ट लीविंग दिस प्रोजेक्ट. नो, एवरीबडी हैव टू यू नो पार्टिसिपेट. नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज, नेक्स्ट प्रिंसिपल इज 7th principle. आई थिंक इट्स विजिबल नो, ओके. सो 7th point इज वर्किंग सॉफ्टवेयर इज द प्राइमरी मेजर ऑफ प्रोग्रेस, इज द प्राइमरी मेजर ऑफ प्रोग्रेस, ठीक है. दिस इज 7th point. नाउ द 8th point इज the most efficient and effective method, the most efficient and effective method of conveying information is face-to-face communication. Now the 9th point is continuous attention to technical excellence. Continuous attention to technical excellence and good design enhances agility, ठीक है. And the 3rd point is, 3rd principle, 10th principle is simplicity. 11th one is self-organizing team. 12th point is, which is the last one, at regular interval the team reflects on how to become more effective. And adjust its behavior accordingly.
So these are the 12 points related to the principles, right? So the seventh point is working software is the primary measure of progress. ठीक है, तो वर्किंग सॉफ्टवेयर एक आपका, अगर आप उसे प्रोवाइड कर रहे हो तो वो एक आपका प्राइमरी मेजर है. आप मेजर कर सकते हो कि इसे वर्क कि आपने प्रोग्रेस की है. नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज द मोस्ट एफिशिएंट एंड इफेक्टिव मेथड ऑफ कन्वेइंग इन्फॉर्मेशन इज फेस टू फेस कम्युनिकेशन. सबसे जो बेस्ट कम्युनिकेशन रहता है कि अगर आपको कोई, आपको लगे कि कस्टमर्स की कुछ रिक्वायरमेंट्स है, कहीं ना कहीं देयर इज अ यू नो वी वॉन्ट्स लाइट कि it's not a clear one, so in that case instead of you know asking about the requirements on the phone, we have to do the face to face communication. Now the ninth point is continuous attention to technical excellence and good design enhance agility. ठीक है, agility. So continuous अगर हम attention देंगे अपनी technical excellence पर और good designs बनाएंगे तो it will enhance करेंगे agility को. Now the next one is simplicity. फिर हमारे पास self organizing team होनी चाहिए. 12th मतलब कि 12 पॉइंट क्या कह रहे हैं कि रेगुलर इंटरवल्स पर टीम को आपस में डिस्कशन करना चाहिए, मीटिंग करनी चाहिए कि हम और अच्छे तरीके से इस प्रोजेक्ट को किस तरह से कंप्लीट कर सकते हैं. ठीक है, सो दीज आर द प्रिंसिपल्स ऑफ एजाइल डेवलपमेंट मॉडल्स. नाउ लेट्स सी डिफरेंट मॉडल्स विच वी गोइंग टू कवर इन दिस एजाइल डेवलपमेंट मॉडल्स. ठीक है, these are the two words vehicle and car. So how they are related? Vehicle is a category जिस category के अंदर क्या आती है, cars आती है, right? So in the same way agile एक development model है जिसके अंदर we will going to different types of models जैसे कि XP, Scrum, crystals, like this. ठीक है, अब आपको समझ आया कि हाउ दे आर रिलेटेड. मैं जब भी आपको बोलूंगी कि एजाइल मॉडल के अंदर वी हैव डिफरेंट मॉडल्स लाइक, सो एक ये क्लास है एजाइल जो कि आपको प्रिंसिपल्स बता दे कि इस तरह से आपको डेवलप करना है, बट वी हैव डिफरेंट मॉडल्स. हम क्या डिफरेंट तरीके अपनाते हैं अपने सॉफ्टवेयर को बनाने के लिए वाइल कीपिंग इन द माइंड ऑफ द एजाइलिटी प्रिंसिपल्स, राइट? सो वी हैव एक्सपी, वी हैव स्क्रम एंड क्रिस्टल्स, लाइक सो वी विल गोइंग टू डिस्कस अबाउट ऑल दिस मॉडल्स. ठीक है, तो सबसे पहला जो मॉडल है वो क्या है, एक्सपी, एक्सट्रीम प्रोग्रामिंग. लेट्स राइट समथिंग अबाउट दिस. So extreme programming, the short form is XP, right? So XP is a, ये बहुत important point है, please you know place a star over it. So XP, and this is also a new topic, agility, agile development model से ये topic वो हैं जो उन्होंने नए add on किए हैं, right? So agile एक आपका कंप्लीट, उसमें हमने प्रिंसिपल्स किए, एजाइल मॉडल होता क्या, एक वाई वी इंट्रोड्यूस द एजाइल मॉडल्स. नाउ दिस इज द वन ऑफ द मॉडल विच इज पार्ट ऑफ द एजाइल डेवलपमेंट मॉडल, राइट? सो प्लीज राइट डाउन अबाउट दिस. एक्सपी इज अ लाइट वेट, एक्सपी इज अ लाइट वेट एफिशियंट low risk flexible predictable scientific, these are the feature of XP and fun way to develop सॉफ्टवेयर, राइट? सो इन दिस पॉइंट विल टेल यू द एडिशनल फीचर्स जो इस मॉडल के अंदर हैं. तो एक्सपी इज अ लाइट वेट. सबसे पहले लाइट वेट, लाइट वेट से हमारे क्या मतलब है?
लाइटवेट से मतलब ये है, जैसे कि आप लेट सपोज लेट्स टेक द एग्जांपल ऑफ वाटरफॉल मॉडल द क्लासिकल वन. तो वाटरफॉल मॉडल में हम क्या करते थे कि जैसे ही रिक्वायरमेंट गैदर हुई उसके बाद वी विल प्रिपेयर द एसआरएस डॉक्यूमेंट. ठीक है, सारी की सारी रिक्वायरमेंट्स को हमने एक डॉक्यूमेंटेशन के अंदर डाल दिया. बट ये लाइट वेट क्यों है, क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन ये वो हमें इसके अंदर हम इतने ज़्यादा उन चीज़ों के ऊपर कॉन्सेंट्रेट नहीं करते. तो दैट्स वाई वी कॉल इट इज़ अ लाइट वेट डेवलपमेंट मॉडल. उसके बाद ये बहुत एफिशिएंट है, ज़्यादा इसके अंदर रिस्क होता नहीं है, फ्लेक्सिबल है. मतलब जैसे भी किसी भी टाइम अगर यूज़र अब रिक्वायरमेंट्स को चेंज करता है तो इन दैट केस इट इज़ मोर फ्लेक्सिबल. प्रिडिक्टेबल भी है, प्रिडिक्टेबल मतलब हम पहले अर्ली स्टेजेस में ही प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि हमारा फाइनल आउटपुट कैसा आएगा. साइंटिफिक है एंड फन वे है, मतलब एक फन की तरह हम डेवलप कर सकते हैं अपने सॉफ्टवेयर के प्रोडक्ट को. ठीक है, तो दिस इज अबाउट द सेकेंड पॉइंट. नाउ लेट्स डिस्कस द सेकेंड पॉइंट. सेकेंड पॉइंट इज स्मॉल टू मीडियम साइज teams that work under vague and rapidly changing environment. ठीक है, तो इसमें ये कह रहा है कि सेकंड पॉइंट में कि स्मॉल टू मीडियम साइज टीम दैट वर्क अंडर वेग एंड रैपिडली चेंजिंग एनवायरनमेंट. कि यहाँ पर जो टीम काम करेगी इन इस तरह के मॉडल्स में वो स्मॉल से लेके मीडियम साइज टीम होगी जो कि काम करेगी एक ऐसे एनवायरनमेंट में जो कभी भी चेंज हो सकता है. राइट, इट्स इन अ डायनेमिक एनवायरनमेंट. ओके, सो द थर्ड पॉइंट इज फाइव वैल्यूज of XP that establishes a foundation for all work performed first is communication, second one is your simplicity, third one is your feedback, fourth one is courage and your fifth one is respect. ठीक है, तो in the third point it says that a five values of XP that establish a foundation for all work performed. मतलब जितना भी हम काम perform करें while developing the software with the help of extreme programming model, तो उसके अंदर वी इंक्लूडेड द फाइव वैल्यूज. अब वो फाइव वैल्यूज क्या है, फर्स्ट वैल्यू क्या है, कम्युनिकेशन. कम्युनिकेशन किसके बीच में, बिटवीन द इंजीनियर्स एंड स्टेक होल्डर्स जो भी एंड यूजर्स है, तभी तो हमें रिक्वायरमेंट्स का पता लगेगा. उसके बाद है सिंप्लिसिटी. सिंप्लिसिटी मतलब लाइक वी हैव टू क्रिएट अ सिंपल डिजाइन दैट कैन बी इजली हम उसे कोड कर सकें. राइट, तो मतलब हमारा जो डिज़ाइन है वो इतना सिंपल होना चाहिए आफ्टर यू नो रिक्वायरमेंट को गैदर करने के बाद फ्रॉम द कस्टमर से, हमारा सिंप्लिसिटी वी हैव टू मेंटेन ताकि इतना सिंपल डिज़ाइन हो कि जो डेवलपर जो टीम है उन्हें बहुत इजी हो कोड को आगे बिल्ड करने के लिए. फिर है फीडबैक. तो फीडबैक इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. फीडबैक को हम कह सकते हैं कि वी आर गोइंग टू डिवाइड इनटू थ्री पार्ट्स, कि लाइक इम्प्लीमेंटेड सॉफ्टवेयर, कस्टमर से या फिर सॉफ्टवेयर टीम मेंबर से भी हमें फीडबैक लेना चाहिए. ठीक है, फिर करेज होना चाहिए. करेज से क्या मतलब है कि अगर लेट सपोज कि आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ द इंटायर प्रोसेस डेवलपमेंट, सॉफ्टवेयर प्रोसेस डेवलपमेंट, इफ कस्टमर इज नॉट सेटिस्फाइड देन इन दैट यू हैव टू करेज टू यू नो बिल्ड द इंटायर सॉफ्टवेयर अगेन. या फिर कहीं पर कोडिंग में कहीं ऐसा हुआ कि फाइल आपकी बाय चांस डिलीट होगी, देन इन दैट केस यू हैव अ करेज टू रिबिल्ड द कोड एंड रिस्पेक्ट फॉर टीम मेंबर, रिस्पेक्ट योर वर्क एंड सो ऑन. सो फाइव वैल्यूज ऑफ एक्सपी दैट फाउंडेशन ऑफ वर्क टुगेदर इज दिस. ठीक है,
यहाँ पर जैसे मैंने आपको बोला कि लाइट वेट, वाई इट इज अ लाइट वेट, लाइट वेट का मैंने आपको बताया था कि वाई दिस मॉडल इज अ लाइट वेट, बिकॉज इन दिस केस वी आर यू नो गोइंग टू मोर फोकस ऑन बिल्ड अ सॉफ्टवेयर रैदर देन ऑन अ डॉक्यूमेंटेशन, कि हम डॉक्यूमेंटेशन बनाए, एक मैनुअल बनाए डेवलपर के लिए ताकि वो कोड बना सके, राइट right? एक मैनुअल हम क्रिएट करें रिक्वायरमेंट्स को लेके कि अगर डेवलपर को हम वो मैनुअल दें तो उसकी हेल्प से वो अपने कोड को बिल्डअप कर सकें, ठीक है। एक मैनुअल हम बनाएं कस्टमर के लिए कि कस्टमर बाद में अगर उसको मान लो कि उसे रन करवाना है प्रोग्राम को, सॉफ्टवेयर को रन करवाना है, तो वो उसको मैनुअल को पहले चेक करें बिगनर्स की गाइड की तरह और फिर उस प्रोग्राम को रन करें। तो इन दिस केस यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन के अंदर जो ये नए तरह के मॉडल्स हैं, यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर इतना ध्यान नहीं देते, डायरेक्ट बिल्डिंग ऑफ सॉफ्टवेयर पर ज़्यादा मोर फोकस रहता है। ये पॉइंट आप याद रखना, ठीक है। सो इट्स लाइक साइकिल प्लानिंग, यू ऑलरेडी अवेयर अबाउट ऑल दिस steps, we have covered it so many times. So this is the working procedure, same as we already did in the last classic models. So first phase is your planning. अब planning में इन्होंने क्या कहा है कि एक नए word को introduce कर दिया यहाँ पर, और वो वर्ड है लिसनिंग स्टोरीज। और किससे सुनेगा वो? फ्रॉम द स्टेक होल्डर्स, और यू कैन से द एंड यूजर्स या फिर कस्टमर्स, बात सेम है, ठीक है। तो मतलब क्या करना है, लिसनिंग स्टोरीज फ्रॉम द कस्टमर्स। इन मोस्ट ऑफ द बुक्स यू हैव यू आर गोइंग टू सी दिस वर्ड लिसनिंग स्टोरीज। So basically in the planning activity begins with the listening stories from the users to describe the input output functionality of the software, kis tarah se banani hai, theek hai। To ye jo stories hongi will be implemented immediately, stories with highest value will be moved into the schedule, रिस्की स्टोरी विल बी मूव्ड इन द स्केड्यूल एंड इम्प्लीमेंटेड फर्स्ट। मतलब कि लेट्स सपोज ये हमारा कौन है, ये हमारा टीम मेम्बर है जो कि रिक्वायरमेंट को, ही इज द रिस्पॉन्सिबल वन टू गैदर द इंफॉर्मेशन फ्रॉम द स्टेक होल्डर, ठीक है। ही इज द वन जो कि कस्टमर है, राइट। नाउ ही विल लिसन द स्टोरीज, जो भी ये से बोलेगा, ठीक है, रिक्वायरमेंट गैदरिंग को ही ये बोले कि लिसन द स्टोरीज। अब ये जो स्टोरीज होंगी, जो भी इंफॉर्मेशन ये से प्रोवाइड करेगा, तो इसमें तीन तरह की चीज़ें हो सकती हैं, थ्री टाइप्स ऑफ थिंग्स मे बी डन। कि ऑल स्टोरीज, जितनी भी ये स्टोरीज बताएगा, कौन बताएगा? कस्टमर्स। इसको जल्दी से जल्दी हमें इम्प्लीमेंट करना है, मतलब जितनी भी वो रिक्वायरमेंट्स हमें बताएगा उसे हमें क्या करना है, इम्प्लीमेंट करना है। सेकेंड थिंग इज कि उन सारी रिक्वायरमेंट्स में जो हमें लगे कि दीज आर द वेरी इंपॉर्टेंट वन, कि हमें इनको सबसे पहले इम्प्लीमेंट करना चाहिए, तो एक स्केड्यूल बनाएंगे। कौन बनाएगा स्केड्यूल? ये पर्सन जो रिस्पॉन्सिबल है टू गैदर द रिक्वायरमेंट्स फ्रॉम द स्टेक होल्डर, ये वो स्केड्यूल बनाएगा और उन रिक्वायरमेंट्स की प्रायोरिटी को सबसे पहले कर देगा कि सबसे पहले मुझे ये करना है, फिर मुझे ये करना है, ठीक है। उसके बाद कुछ ऐसी प्रायोरिटीज़ होंगी और कुछ ऐसे रिक्वायरमेंट्स होंगे जिसके अंदर क्या होगा, रिस्क एसोसिएट होगा, तो फिर क्या करेंगे वो, इन सब को छोड़कर वो पहले रिक्वायरमेंट्स को वो फुलफिल करेंगे जिसके अंदर सबसे ज़्यादा रिस्क है। तो प्लानिंग के अंदर ये सारे टास्क क्या होंगे, फुलफिल होंगे, राइट। गॉट इट। नाउ लेट्स सी द सेकेंड phase, which is design phase. Second phase में क्या होगा? Design phase. अब इन्होंने क्या किया, जब हमने पहले वाले models किए थे तो सब में they use, you can say they use common terminologies.
कि भाई यहाँ पर हम रिक्वायरमेंट एलिसिटेशन कर रहे हैं, मतलब गैदरिंग कर रहे हैं, फिर यहाँ डिजाइनिंग हो रही है, मॉडलिंग कर रहे हैं, यहाँ पर हम कोडिंग कर रहे हैं, यहाँ पर क्या किया, टेस्टिंग कर रहे हैं. अब दिस इज अ न्यू मॉडल, सो दे इंट्रोड्यूस द न्यू टर्मिनोलॉजी साइड बाय साइड. जैसे कि यहाँ पर लिसनिंग स्टोरीज की एक टर्मिनोलॉजी इन्होंने बना दी, यहाँ पर डिजाइन. अब डिजाइन करना है तो डिजाइन किस तरह का डिजाइन करना है, उसके लिए भी देर इज अ वन वर्ड विच इज I will write it with different color pen. One second. So design के लिए the implementer simple design, किसी भी simple design अगर हमें बनाना है तो we have to follow this KIS. इसका मतलब क्या है, full form is keep it simple. मतलब इतना भी complicated design मत बनाओ ताकि आपके जो डेवलपर को इतनी प्रॉब्लम हो जाए उसको डेवलप करने के लिए. तो अपने डिज़ाइन को जितना हो सके उसे उतना ही सिंपल बनाए रखो, ठीक है. तो यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट इज आपको अपना डिज़ाइन को कैसे बनाना है, कीप इट सिंपल, किस, ठीक है, KIS, राइट. एंड दिस इज XP इनकरेजेस द यूज ऑफ The use of CRC. CRC की full form है Class Responsibility Collaborator. ठीक है, तो उन्होंने कहा कि design के लिए अगर आपको अपने design को simple बनाना है तो please पहली चीज तो सिंपल बनाइए. दूसरी चीज अगर आपको सिंपल बनानी है तो उन्होंने एक चीज और बता दी कि यूज दिस SRC. SRC की फुल फॉर्म है क्लास रिस्पॉन्सिबिलिटी कोलैबोरेटर. अब इसके अंदर मान लो कि हमारे पास कोई रिक्वायरमेंट है, उसको डिजाइन करना है, तो SRC की हेल्प से हम कैसे करते हैं. लेट्स टेक वन एग्जाम्पल. अब एक क्लास है, लेट्स सपोज लाइब्रेरियन, ठीक है. तो उसके अंदर दो चीज होंगी, एक होगी रिस्पॉन्सिबिलिटी, एक कॉलम होगा कोलैबोरेटर का, राइट. तो मान लो लेट सपोज रिस्पॉन्सिबिलिटी है लाइब्रेरियन के पास कि बुक को चेक करना है, तो उसके साथ कोलैबोरेटर कौन होगा, बुक. फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि हमें चेक करना है बोरो बुक्स, कितनी बुक्स चेक मतलब बोरो की गई, तो कोलैबोरेटर उसके साथ कौन होगा, बोरोवर, और कौन सी बुक्स उन्होंने ली. तो इस तरह से अगर हम डिज़ाइन करेंगे तो इस तरह की डिज़ाइनिंग एक तो सिंपल भी होगी और दूसरी चीज़ जो डेवलपर होगा उसको कोडिंग करने में क्या होगा, इजी होगा, ठीक है. उसके बाद नाउ द नेक्स्ट फेज क्या है हमारे पास, कोडिंग. यहाँ क्या कर रहे हैं हम, कोडिंग. कोडिंग के अंदर फिर से उन्होंने एक नई टर्मिनोलॉजीज वो लेके आए एंड उस टर्मिनोलॉजीज का नाम है पेयर प्रोग्रामिंग. ठीक है, कहीं भी हमने जो हम पुराने मॉडल्स हमने किए वहां पर हमने ये नहीं सुना होगा पेयर प्रोग्रामिंग. पेयर प्रोग्रामिंग क्या होती है, एज अ नेम सजेस्ट पेयरिंग, मतलब ग्रुप के अंदर अगर हम प्रोग्रामिंग करेंगे. SRC ओके SRC नहीं समझ आया. देखो SRC बेसिकली क्या है कि जब भी आप डिज़ाइन कर रहे हो किसी भी अपने मॉडल को, ठीक है, तो एक SRC जो क्या है, क्लास रिस्पॉन्सिबिलिटी कोलैबोरेटर, ये एक तरह का डिज़ाइन है, ठीक है. तो उन्होंने क्या दे दिया, एक स्ट्रक्चर बना के दे दिया कि अगर आप इस स्ट्रक्चर को फॉलो करो, इस स्ट्रक्चर के अंदर उन्होंने बता दिया कि आपके पास क्या होंगे, दो कॉलम्स बता दिए कि एक कॉलम होगा रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला, एक कॉलम होगा कोलैबोरेटर के रिलेटेड, ठीक है. तो अगर जितना भी अगर आपके पास कोई आपके पास रिक्वायरमेंट्स आई उसके बाद आपको क्या करना है, डिजाइनिंग करनी है. अब यहाँ पर तो आप अपना अपना काम बता, यहाँ वो वाले आपको टास्क लिखने हैं जो आपको परफॉर्म करने हैं, ठीक है. और कोलैबोरेटर के अंदर आपको कौन लोग डालने हैं,
कि इस पर्टिकुलर टास्क को कौन सी टीम फुलफिल करेगी, ये रिक्वायरमेंट गैदरिंग वाली टीम करेगी या डेवलपर करेंगे या टेस्टर करेंगे या मेंटेनेंस वाली टीम करेगी। तो इस तरह से हर एक टास्क के साथ पर्संस को इस तरह से एसोसिएट कर दो, या फिर कोई भी, तो एग्जांपल मैंने आपको लिया है ताकि जो नेक्स्ट फेज वाले जो आपकी टीम होगी उनको क्लियरली समझ में आ जाएगा कि किसको क्या करना है या फिर किस तरह से हमें अपने प्रोग्राम को डिज़ाइन करना है। ये तो मैंने आपको एग्जांपल लिया है कि इस तरह से हम इसकी वर्किंग कर सकते हैं। ठीक है, आई होप यू गॉट इट नाउ। फिर है, देखो उसके बाद है कोडिंग। कोडिंग के अंदर है पेयर प्रोग्रामिंग। पेयर प्रोग्रामिंग एज अ नेम सजेस्ट, पेयर प्रोग्रामिंग लाइक इन अ पेयर, अगर हम दो दो के ग्रुप बना दें पेयरिंग के अंदर, मतलब लाइक प्रोग्रामिंग के अंदर, देन वी कैन से दैट कि इट इज़ मोर एफिशिएंट व्हाइल वन पर्सन वर्किंग ऑन दिस प्रोग्रामिंग, बिकॉज वी हम कहते भी हैं कि लाइक टू हेड्स आर ऑफन बेटर देन वन। ठीक है, दो लोग एक साथ ज़्यादा एफिशिएंट एक ऑप्टिमाइज सॉल्यूशन लेके आएंगे इंस्टेड ऑफ वन, है ना। अगर हम इस टर्मिनोलॉजी को यूज़ करते हैं कि दो दो लोगों की हम ग्रुपिंग कर दें, कि जितनी भी ऐसा हो नहीं सकता कि एक ही पर्सन के पास सारी इन्फॉर्मेशन हो या फिर वो सारे टास्क को अच्छे से फुलफिल कर लें, तो हम क्या करेंगे, दो दो लोगों की क्या करेंगे, पेयर करेंगे, पेयरिंग बना देंगे और फिर उनको बोलेंगे कि तुम इस सेम कोड पे काम करो, ठीक है, ताकि हमें ऑप्टिमाइज सॉल्यूशन मिल सके। तो यहाँ पर जो नए वाले जो ये मॉडल्स हैं ना, ये किसके ऊपर फोकस करते हैं, पेयर ग्रुप प्रोग्रामिंग के ऊपर। ठीक है, तो ये वर्ड को याद रखना, पेयर प्रोग्रामिंग। यहाँ पर जो कोडिंग होती है वो किस तरह की होती है, पेयर प्रोग्रामिंग। ओके, उसके बाद जो हमारा टेस्टिंग वाला है वो तो सेम ही है जो हम वहाँ भी करते थे, लाइक यूनिट टेस्टिंग करते थे, मतलब हमारे पूरे कोड को हम पहले यूनिट में मॉड्यूल्स में डिवाइड करते थे, फिर उन छोटे छोटे मॉड्यूल्स की हम टेस्टिंग करते थे, फिर हम सिस्टम टेस्टिंग करते थे, है ना। सिस्टम टेस्टिंग में क्या होता है, कंप्लीट उन यूनिट्स को इंटीग्रेट करके फिर हम टेस्टिंग करते थे, सिस्टम टेस्टिंग। और उसके बाद जो लास्ट तरह की टेस्टिंग होती थी वो होती थी हमारी एक्सेप्टेंस टेस्टिंग। एक्सेप्टेंस टेस्टिंग में क्या होता है, यूज़र करता है वो टेस्टिंग कि कितना एफिशिएंट आपने सॉफ्टवेयर बनाया है, कितना एफिशिएंट नहीं बनाया। ठीक है, सो एक्सपी टॉपिक इज कवर्ड। आई होप यू गॉट इट बिकॉज दिस इज अ न्यू टॉपिक, आपने ये अपने कॉलेज में भी नहीं किया होगा आई जहाँ तक मुझे लगता है, क्योंकि ये नया टॉपिक अभी ऐड हुआ है। तो अगर इफ़ यू हैव एनी क्वायरी रिलेटेड टू दिस टॉपिक यू कैन आस्क, और अगर समझ में आ गया तो यू कैन ऑल्सो कमेंट इट। उसके बाद वी विल सी द अदर टॉपिक, अदर मॉडल इंस्टेड इज स्क्रम। ओके, या इट्स इन अ साइकिल, इट इज़ इन अ साइकिल, बिकॉज जिस तरह से हमें फीडबैक मिलती रहेगी, क्योंकि हमने बिल्कुल स्टार्टिंग में कहा था कि जो एजाइल प्रोसेस मॉडल्स हैं इसके अंदर, जो एजाइल मॉडल्स हैं, एजाइल मॉडल्स में एक्टिव पार्टिसिपेशन रहती है यूज़र की, किसी भी टाइम कभी भी यूज़र की रिक्वायरमेंट्स चेंज होने के लिए आ सकती है। तो यस, बैक ट्रैक होके हम इसमें मतलब दोबारा से इटरेटिव, आप एक प्रॉपर वर्ड है इसके लिए, इटरेटिव इंक्रीमेंटल मॉडल के अंदर हम इसके अंदर काम कर सकते हैं। ठीक है, यस, इट्स अ न्यू टॉपिक, मोस्ट ऑफ द कॉलेज अभी अपडेट नहीं किया उन्होंने सिलेबस को, वो जो 2000 के अंदर जो उन्होंने सिलेबस को अपडेट किया तब तक वो वही करवा रहे हैं। तो ये कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो हम जो नए इंट्रोड्यूस किए हैं NTA ने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के अंदर। नाउ द नेक्स्ट वन इज स्क्रम। सी आई ट्राई माई बेस्ट कि मैं आपको सिंपल वर्ड्स में, डायग्रामेटिक फॉर्म में इन जो नए टॉपिक्स हैं इनको समझा सकूं, बिकॉज इनके रिसोर्सेज मिलना इज बिट डिफिकल्ट, राइट। तो आपको इसके लिए नोट्स यू हैव टू प्रिपेयर, राइट।
आई थिंक दैट विल बी मोर देन सफिशियंट, बिकॉज ये नए टॉपिक्स हैं तो इतना ज़्यादा वो डेप्थ में नहीं पूछेंगे, बट आपको एक बेसिक नॉलेज होनी चाहिए इन सब टॉपिक्स के रिलेटेड. ठीक है, तो जो स्क्रम है, स्क्रम भी यू कैन से दैट कि स्क्रम इज अ नेक्स्ट मॉडल ऑफ द एजाइल डेवलपमेंट मॉडल. ठीक है, सो लेट्स राइट फ्यू पॉइंट्स रिलेटेड टू दिस, देन आई विल एक्सप्लेन यू वन बाय वन. साइड बाय साइड अपने नोट्स प्रिपेयर करते हैं ना आप. फर्स्ट पॉइंट इज एजाइल. तो एजाइल क्या है? एजाइल इज एन इज लाइक एन अम्ब्रेला एंड ऑल दीज लाइक योर स्क्रम एक्सपी मैनी अदर अप्रोचेस फॉल्स इनटू इट. ठीक है, तो ये एक तरह का अम्ब्रेला है. ठीक है, जो कि जिसके अंडर इट्स नॉट लाइक कि वो प्रोटेक्ट करता है, इट्स लाइक कि जो स्क्रम है ये एक मॉडल्स हैं, एक्सपी है और बहुत सारे मॉडल्स हैं जो इस कैटेगरी के अंदर इसके अंदर आते हैं. राइट, कम्स इन द एजाइल. ठीक है, नाउ लेट्स सी, नाउ लेट्स राइट अबाउट द स्क्रम. नाउ फर्स्ट पॉइंट इज स्क्रम फ्रेमवर्क फॉल इनटू द कैटेगरी ऑफ मैनेज द कॉम्प्लेक्स सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट्स एंड कंसिस्ट ऑफ द टीम ऑफ 3 to 9 persons. Next point is Scrum principles are consistent with the Agile Manifesto It incorporates following framework activities like your requirement analysis, design, implementation, delivery. Within each framework, activity, work tasks occur within a process pattern called sprint. So new terminology, new word comes in this model, which is sprint. ठीक है, स्प्रिंट क्या होता है मैं अभी आपको एक्सप्लेन करती हूँ. सो नाउ लेट्स डिस्कस ऑल द पॉइंट्स वन बाय वन. तो फर्स्ट राइट इट डाउन ऑल द पॉइंट्स, नाउ आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन. देखो, स्क्रम का जो फ्रेमवर्क होता है फॉल इनटू द कैटेगरी यूज टू मैनेज द कॉम्प्लेक्स सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट्स. मतलब कॉम्प्लेक्स जो सॉफ्टवेयर
की डेवलपमेंट हमें करना होता है, उस केस में हम इस मॉडल को लेके आते हैं और इसकी जो टीम के अंदर 3 से 9 लोग लगभग होते हैं. नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज स्क्रम प्रिंसिपल्स आर कंसिस्टेंट विद द एजाइल मैनिफेस्टो. एजाइल मैनिफेस्टो में जितने भी हमने 12 प्रिंसिपल्स किए थे वो स्क्रम मॉडल फॉलो करता है बहुत अच्छे से. ठीक है, फिर इट इनकॉर्पोरेट्स फॉलोइंग फ्रेमवर्क एक्टिविटीज, मतलब इट कंसिस्ट फ्रेमवर्क एक्टिविटीज, वो सारी फ्रेमवर्क एक्टिविटीज करता है जो हमने किया था, लाइक रिक्वायरमेंट एनालिसिस, डिजाइन, इम्प्लीमेंटेशन, टेस्टिंग, डिलीवरी. ओके, एंड योर फोर्थ पॉइंट इज, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इसे लिख लीजिए, क्योंकि एक चीज मैं आपको बता दूं, बिकॉज दिस इज अ न्यू टॉपिक, सो कोई प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस इज नॉट अवेलेबल एनीवेयर रिलेटेड टू दीज टॉपिक्स, बिकॉज ये नए एड हुए हैं. तो आपको अभी सिर्फ कंसेप्ट पर ही यू हैव टू फोकस ऑन इट. वी राइट नाउ वी डोंट हैव एनी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस रिलेटेड टू दिस टॉपिक, क्योंकि अभी एड होने हुए हैं, राइट. सो क्वेश्चंस वो कुछ भी पूछ सकते हैं. तो एक वर्ड है नया, उस वर्ड का नाम है स्प्रिंट. अब स्प्रिंट क्या है, स्प्रिंट क्या है, विद इन ईच फ्रेमवर्क एक्टिविटी में वर्क टास्क अकर विद इन अ प्रोसेस पैटर्न, ठीक है, उसे हम स्प्रिंट कहते हैं. आई विल टेक वन एग्जाम्पल एंड आई थिंक विद द हेल्प ऑफ एग्जाम्पल इट विल बी मोर क्लियर टू यू व्हाट इज स्प्रिंट. सो फर्स्ट राइट डाउन ऑल द पॉइंट्स, देन आई विल एक्सप्लेन यू. सो इसके अंदर, इस कम स्क्रम जो ये मॉडल है, इसके अंदर 3 लोगों की मेन रोल होते हैं, ठीक है, याद रखना. और वो कौन है 3 लोग, प्रोडक्ट ओनर. प्रोडक्ट ओनर कौन होता है, स्टेक होल्डर, राइट. सबसे मेजर रोल है किसका, प्रोडक्ट ओनर का. सेकंड है आपका स्क्रम मास्टर. अब स्क्रम मास्टर कौन होता है वो भी मैं आपको बताती हूँ. और जो थर्ड मेन रोल होता है वो किसका होता है, स्क्रम टीम का, स्क्रम टीम का, ठीक है. तो लेट मी ड्रॉ वन डायग्राम एंड विद द हेल्प ऑफ डायग्राम इट विल बी मोर क्लियर टू यू वट इज द मेन फंक्शनैलिटी ऑफ दिस मॉडल स्क्रम, राइट. सो लेट्स सपोज दिस पर्सन, दिस इज अ पर्सन एंड द नेम ऑफ दिस पर्सन इज प्रोडक्ट ऑनर. ये कौन है आपका, प्रोडक्ट ऑनर है, ठीक है. साइड बाय साइड मैं आपको इसकी फंक्शनैलिटीज भी बता रही हूँ. प्रोडक्ट ओनर क्या करेगा, आपको क्या देगा, इनपुट्स देगा, इनपुट्स प्रोवाइड करेगा. इनपुट्स में क्या चीज़ आएगी आपकी, रिक्वायरमेंट्स वो प्रोवाइड करेगा कि भाई मुझे किस तरह का आपसे प्रोजेक्ट बनवाना है, सॉफ्टवेयर बनवाना है, ठीक है. ये आपका कौन है, प्रोडक्ट ओनर. अब यहाँ पर जब वो आपको रिक्वायरमेंट्स देगा तो साइड बाय साइड एक लिस्ट तैयार होगी और उस लिस्ट का जो नाम होगा उसे हम कहेंगे प्रोडक्ट बैकलॉग, ठीक है. तो इसके अंदर क्या होगा कि जैसे मैंने आपको बताया था कि देर इज अ मेंबर ऑफ अ टीम, ठीक है, एक मेंबर होगा टीम का जो कि प्रोडक्ट ओनर से कन्वर्जेशन करेगा. फिर वो क्या करेगा कि रिक्वायरमेंट्स को गैदर करेगा. रिक्वायरमेंट्स को जब गैदर करेगा तो देन ही रियलाइज कि ओके दीज आर द सम रिक्वायरमेंट्स, दोज हैव हाई प्रायोरिटी देन द अदर वंस. सो क्या करेगा, उन प्रायोरिटीज को वो इस बैकलॉग जो ये लिस्ट है सबसे ऊपर उन रिक्वायरमेंट्स को प्रायोरिटाइज कर देगा, डाल देगा, ठीक है. ये इतना तक आपको समझ में आया. उसके बाद जब हमारी रिक्वायरमेंट्स बन गई है फिर क्या होगा, ठीक है, उसके बाद हम प्लान करेंगे हाउ मच वर्क टू कमिट फॉर स्प्रिंट. यहां पर होगी स्प्रिंट प्लानिंग मीटिंग. ठीक है, एंड कंप्लीट टीम इज प्रेजेंट हियर.
ठीक है, तो स्प्रिंट का भी आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर एक टीम होगी पूरी 4 या 5 लोगों की जो कि प्लान करेगी हाउ मच वर्क टू कमिट फॉर वन स्प्रिंट। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो ये स्क्रम है दिस मॉडल इज यूज फॉर द कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट्स। अब वो कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट्स ऐसा हो सकता है कि विद इन 1 साल के अंदर कंप्लीट हो या 6 महीने के अंदर कंप्लीट हो, तो अकॉर्डिंग टू दैट वी डिवाइड अवर होल वर्क यू नो इन डिफरेंट मंथ कि भाई फर्स्ट 1 मंथ में मुझे इतना काम कंप्लीट कर देना है, तो उसको आप स्प्रिंट ही कह रहे हो। उसी चीज का मतलब स्प्रिंट है कि मतलब इतने से इंटरवल के अंदर मुझे इतना काम कंप्लीट कर देना है। फिर नेक्स्ट स्प्रिंट आएगा, लेट सपोज इस वाले मंथ के अंदर मुझे इतना काम कंप्लीट कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये यहाँ जो टीम बैठी है वो ये प्लान करे कि भाई 1 मंथ के अंदर मुझे कितना काम करना है, मतलब 1 स्प्रिंट के अंदर हाउ मच वर्क वी हैव टू डन, ठीक है। और यहाँ पर एक चीज और है कि आपने एक बार यहाँ प्लानिंग कर ली ना कि 1 स्प्रिंट में मुझे इतना काम करना है, उतना आपको काम करना ही पड़ेगा। वहां पर देर इज नो चेंज, वहां चेंज नहीं आना चाहिए, ठीक है। एक बार आपने मीटिंग कर ली, देन इट शुड बी फिक्स्ड। फिर क्या होगा, यहाँ पर फिर आपके जो टास्क हैं वो प्रायोरिटाइज कर देंगे। मतलब यहाँ पर स्प्रिंग की मीटिंग बैठी एक साथ और उसने फिर क्या कर दिया, यहाँ बता दिया कि इस इतने 1 स्प्रिंट के अंदर इतने टास्क करेंगे, फिर नेक्स्ट स्प्रिंट के अंदर हम ये वाले टास्क करेंगे। तो ये सारे हम किस में डिफाइन कर देंगे, इस स्प्रिंट बैकलॉग के अंदर, ठीक है। नाउ लेट्स मूव फर्दर। यहाँ पर फिर हम नेक्स्ट जाएंगे, नो चेंज इन ड्यूरेशन ड्यूरिंग द स्प्रिंट साइकिल, ठीक है। और फिर यहां पर होगा पोटेंशियली शिपेबल प्रोडक्ट इंक्रीमेंट, और यहां पर हो गए आई एम गोइंग टू रब इट स्प्रिंट 2-4 वीक एवरी 24 आवर। सो दिस इज द होल डायग्राम, ठीक है। नाउ आई विल एक्सप्लेन यू द वर्किंग ऑफ दिस, राइट। तो सबसे पहले इतना आपको समझ में आ गया था, ये जो आपका कस्टमर है ये रिक्वायरमेंट्स बताएगा, ठीक है। रिक्वायरमेंट्स अपनी उनकी प्रायोरिटीज के अकॉर्डिंग हम इस लिस्ट के अंदर डाल देंगे। यहाँ तक सबको समझ आ गया है। उसके बाद यहाँ पर हमारे पास एक टीम होगी, हमारी कंपनी की टीम होगी जो स्प्रिंट प्लानिंग मीटिंग रखेगी। स्प्रिंट प्लानिंग मीटिंग, तो इसको आप इस तरह से समझ रहे कि किस मंथ में मुझे कितना काम करना है, ठीक है। तो प्लान हाउ मच वर्क टू कमिट फॉर स्प्रिंट, ठीक है। उसके बाद फिर स्प्रिंट में हम प्लानिंग होगी इस मंथ में हम इतना काम करना, उस चीज की हमने लिस्ट बना दी, उस लिस्ट को हम कहेंगे स्प्रिंट बैकलॉग, ठीक है। नाउ लेट्स मूव फर्दर। अब यहाँ पर कह रहे हैं कि जो आपने ये लिस्ट बनाई अब इसमें कोई चेंज नहीं आएगा, उतना ही आपको काम करना ही पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पर है स्प्रिंट, अब जो स्प्रिंट की ड्यूरेशन रहेगी वो 2 से लेके 4 वीक्स तक चलेगी, भाई 2 से 4 वीक के बीच में आपको इतना काम करना है, ये इसकी ड्यूरेशन रहेगी। हर एक एवरी 24 आवर्स, मतलब हर 24 घंटे के बाद ये जो स्क्रम मास्टर है, स्क्रम मास्टर एक एज अ मैनेजर आप लगा लो जो कि मॉनिटर करेगा कि कितना हमारा काम ये जो इस स्प्रिंट में जितना मैंने एलोकेट किया वो कितना कितनी प्रोग्रेस से किस तरह से काम हुआ है, ठीक है। और यहाँ पर फिर आपकी स्क्रम मीटिंग रखी जाएगी उसके अकॉर्डिंगली, ठीक है। यहाँ पर एक टीम होगी जो टीम होगी रिव्यू करने के लिए, रिव्यू क्या करेगी, जब हमारा सारा काम कंप्लीट हो जाएगा तो पोटेंशियली शिपेबल प्रोडक्ट इंक्रीमेंट, मतलब जो हमारे पास यहाँ पर 2 तरह के लोग होंगे, एक तो टीम मेंबर्स तो होंगे ही प्लस प्रोडक्ट ओनर भी होगा, प्रोडक्ट ओनर, ठीक है। तो जो हमारा प्रोडक्ट रेडी होके आया, ठीक है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर, हम प्रोडक्ट ओनर को भी इंक्लूड करेंगे साथ में टीम मेंबर्स और आल्सो इंक्लूडेड, एंड हम पूछेंगे कि जो ये प्रोडक्ट फाइनली आया है इज़ दैट फाइन और यू वांट टू
you want some more changes in this product. If product owner is fine with it, then we just deliver it. Otherwise we will going to in the incremental model. ठीक है, उसके बाद यहाँ पर एक retrospective team भी बैठी होगी. वो क्या करेगी, वो analyze करेगी कि हमने ये जो complete product को बनाया है वो हमने अच्छे तरीके से बनाया है, cost effective है, या हमें कुछ और अपने efforts को you know enhance करना चाहिए कि हम जल्दी से और बहुत अच्छे तरीके से इस product को बना सके. तो ये सारी जो यू you नो know, हमने जो एक्टिविटीज़ कही हैं आज के टाइम में जो हमारी बिग कंपनीज़ हैं वो इसी मॉडल को यू नो फॉलो करती हैं टू डेवलप एनी सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट. ठीक है, नाउ द नेक्स्ट वन इज, सो दिस इज अबाउट द स्क्रम. नाउ द नेक्स्ट मॉडल इज क्रिस्टल. After the completion of this topic, I'm going to terminate the class. Few topics is left in this chapter. We will cover all the chapters, all the topics in the next class. So, next topic for today's class is Kristen. First question is, what is crystal methodology? ठीक है, जब आपने टॉपिक देखा होगा तो फर्स्ट क्वेश्चन विच कम्स इन योर माइंड इज दैट what is crystal methodology, right? So let me write few points related to this. A crystal method. A crystal method, which is a collection of agile software development approaches. Focuses primarily on people and the interaction among them, until they work on a software. ठीक है, तो फर्स्ट पॉइंट क्या कहता है कि व्हाट इज क्रिस्टल मेथोडोलॉजी. तो क्रिस्टल मेथड्स व्हिच इज अ कलेक्शन ऑफ एजाइल सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट अप्रोचेस, यू नो अबाउट इट नाउ. सो फोकस इज प्राइमली ऑन पीपल एंड द इंटरेक्शन अमंग देम अंटिल दे वर्क ऑन अ सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट प्रोग्राम. मतलब जो क्रिस्टल मेथोडोलॉजी है, सबसे ज्यादा जो जिस चीज के ऊपर ये फोकस करती है वो चीज है इंटरेक्शन बिटवीन द पीपल. जो लोग आपस में काम करें एज अ टीम या फिर प्रोडक्ट ओनर है, उनके बीच में कैसी इंटरेक्शन है, कि ज़्यादा फोकस ये जो मॉडल है ज़्यादा फोकस इस चीज़ के ऊपर करता है. ठीक है, तो नेक्स्ट पॉइंट भी इसी के रिलेटेड है. नेक्स्ट पॉइंट इज, अनलाइक ट्रेडिशनल डेवलपमेंट मेथड्स क्रिस्टल does not fix the tools and techniques of development, but
keeps people and processes core of the development process. ठीक है, तो ये कह रहा है कि next point related to this is unlike traditional development methods, जो कि हम पुराने वाले जो हमारे development methods थे, Crystal does not fix the tools and techniques. मतलब यहाँ पर हम tools क्या use करेंगे उस project को, उस software को बनाने के लिए, और जो techniques हम use करेंगे, instead of fixing it, we are more focused on the people, right? So हमारे पास हम different तरह की problems के लिए, different तरह की requirements के लिए, हम different techniques use करेंगे, different tools करेंगे, and we will going to more focus on how people will interact with each other, like whether it's your team, whether it's your product owner, like. So now let's write the third point related to the crystal is a crystal is a family. A crystal is a family of human powered adaptive. ये कुछ features हैं, जैसे कि हमारी XP की features थी, ये human powered adaptive, ये model जो है अल्ट्रा लाइट है, जैसे कि मैंने कहा था कि लाइक योर एक्सपी, मैंने कहा था कि बहुत लाइट वेट मॉडल है, इस तरह से भी ये क्या है और अल्ट्रा लाइट है, मतलब उससे भी ज़्यादा लाइट है, मतलब इस केस के अंदर भी, इस मॉडल के अंदर भी हम ज़्यादा फोकस, हमारा ज़्यादा फोकस डॉक्यूमेंट्स बनाने के में नहीं है, ज़्यादा फोकस हमारा किस में है, सॉफ्टवेयर को डेवलप करने के लिए. ठीक है, तो नाउ सी द फीचर्स ऑफ दिस क्रिस्टल वन बाय वन. ठीक है, तो पहली फीचर क्या है, ह्यूमन पावर्ड, ह्यूमन पावर्ड है. ठीक है, क्रिस्टल इज ह्यूमन पावर्ड. सो इसका क्या मतलब हुआ, दिस मीन्स दैट पीपल आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ क्रिस्टल एंड ऑल द प्रोसेसेस एंड टूल्स आर रिलेटेड टू दैम. ठीक है, तो जो इसके अंदर जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, जैसे मैंने फर्स्ट पॉइंट में भी बताया था कि इट मोर फोकस ऑन द पीपल, मोर इंटरेक्शन बिटवीन ऑल दिस पीपल्स रैदर देन जस्ट फिक्सिंग ऑल द फीचर्स एंड टूल्स. नाउ द नेक्स्ट वन इज क्रिस्टल बिलीव्स दैट सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इज असेंशियली अ ह्यूमन एक्टिविटी, सो पीपल इन्वॉल्व इन दिस एक्टिविटी आर इम्पॉर्टेंट व्हाइल द प्रोसेसेस शुड बी मॉडल्ड टू मीट द रिक्वायरमेंट ऑफ द टर्म. मतलब क्रिस्टल प्रोसेस मॉडल ये चीज़ को लेके चलता है कि जितने भी लोग इन्वॉल्व होंगे इन दिस होल डेवलपमेंट प्रोसेस में, दे आर इम्पॉर्टेंट, दे आर वाइटल रोल, दे प्लेज अ वाइटल रोल इन दिस होल प्रोसेस, इंस्टेड ऑफ जस्ट डूइंग द डॉक्यूमेंटेशन वाला वर्क और जस्ट फिक्स द ऑल द टूल्स टेक्निक्स मुझे क्या क्या करनी है, उसके बजाय जस्ट आप अपने जो भी लोग उनके अंदर आप इन्वॉल्व होंगे इन द होल प्रोसेस, उनको पहले प्रिंसिपल्स रिवाइज करवाइए, एजाइलिटी प्रिंसिपल्स, एंड उनके साथ ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेक्शन करें, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा काम किस उनको करना है, उन लोगों को करना है, राइट. अगर हम ज़्यादा इंटरेक्ट करेंगे उनके साथ तो हमारा जो वर्क है वो क्रिस्टल क्लियर हमें समझ में आ जाएगा, हर एक बंदा जो उस प्रोसेस के अंदर पार्टिसिपेट कर रहा है, एवरी पीपल दोज हु पार्टिसिपेट इन द होल प्रोसेस दे गेट द क्रिस्टल क्लियर इमेज ऑफ वट वी आर गोइंग टू डू इन द नेक्स्ट टू और थ्री मंथ्स और सिक्स मंथ्स और वन ईयर, राइट. सो दिस इज द फर्स्ट पॉइंट ऑफ दिस मॉडल इज इट्स अ ह्यूमन पावर्ड. नाउ द नेक्स्ट फीचर मैंने आपको बताई थी कि इट इज़ अडेप्टिव. अब अडेप्टिव क्यों है, क्योंकि ट्रेडिशनल जो आपके सॉफ्टवेयर मॉडल्स थे दे विल यू नो मोर फोकस ऑन जस्ट टू फिक्स द टूल्स एंड जस्ट टू फिक्स द टेक्निक्स. ठीक है, बट इन दिस केस अ फैमिली ऑफ वेरियस अप्रोचेस, वी यूज द वेरियस अप्रोचेस, वी एडजस्टेड द रिक्वायरमेंट्स, वी एडजस्टेड द टेक्निक्स एंड रिक्वायरमेंट्स
यू कैन से वी एडजस्टेड द टूल्स एंड टेक्निक्स. हम अपनी टेक्निक्स को टूल्स को उसके अकॉर्डिंगली रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंगली क्या कर लेते हैं, एडजस्ट कर लेते हैं. स्टार्टिंग में हम इस चीज़ को फिक्स नहीं करते इन दिस मॉडल के अंदर. अब नेक्स्ट पॉइंट मैंने इसका फीचर बताया था कि क्रिस्टल इज स्ट्रेच टू फिट. इस बात का क्या मतलब हुआ, बिकॉज ईच प्रोजेक्ट इज यूनिक एंड रिक्वायर्ड मैथड्स द बिजनेस दैट सर्टिफाई द टेक्निकल रिक्वायरमेंट ऑफ द प्रोजेक्ट. ठीक है, तो इसको हम किसी के अंदर भी फिट कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट. नाउ द नेक्स्ट वन इज अल्ट्रा लाइट. अल्ट्रा लाइट से क्या मतलब है कि इसके अंदर भी वी मोर फोकस टू बिल्ड द प्रोजेक्ट रेदर देन द डॉक्यूमेंटेशन. डॉक्यूमेंटेशन में इतना ज़्यादा ध्यान नहीं होता, किस तरह से बनाना है, कैसे बनाना है, कम्युनिकेशन कितना होना चाहिए लोगों में, ये सिर्फ उतना ही डिस्कस करता है. ठीक है, नाउ द नेक्स्ट पॉइंट रिलेटेड टू दिस इज, दिस इज द लास्ट पॉइंट ऑफ दिस टॉपिक इज, नेक्स्ट क्वेश्चन विच कम्स इन आवर माइंड इज दैट हाउ डज क्रिस्टल ऑपरेट. वही ये जो क्रिस्टल मॉडल है कि ऑपरेट कैसे करता है. ठीक है, स्क्रम का तो हमने देखा था किस तरह करता है, नाउ इट्स अबाउट द क्रिस्टल मॉडल. ठीक है, तो वी हैव वेरियस मेथोडोलॉजीज इन द क्रिस्टल फैमिली आर नॉन वेरियस यू नो वेट ऑफ द क्रिस्टिकल अप्रोच. सो वी हैव लाइक डिफरेंट मेथोडोलॉजीज लाइक क्रिस्टल विजन और यू कैन से क्रिस्टल क्लियर. अनदर मेथोडोलॉजी इज लाइक क्रिस्टल येलो. The names are funny, I know, but this is how it is. Orange web, crystal diamond and so on. There are two or more methodologies is also there. So, kya hai isme? I will explain one or two. Like in the, if we talk about the crystal clear, right? तो क्रिस्टल क्लियर में क्या होगा कि इसके अंदर बहुत शॉर्ट टीम होगी आपकी सॉफ्टवेयर को डेवलप करने के लिए, राइट? तो वो मैनेज करेगी. फिर हम अगर क्रिस्टल येलो की बात करें कि अगर हमारे पास थोड़ा सा और बड़ा प्रोजेक्ट आ जाता है जिसमें हम 10-40 मेंबर्स को, टीम के मेंबर्स को अगर हम यू नो इंक्लूड करेंगे, देन इन दैट केस वी विल गोइंग टू यूज दिस क्रिस्टल. आई थिंक दिस इज नॉट अ क्रिस्टल येलो, आई थिंक इट्स अ क्रिस्टल ऑरेंज, जिसके अंदर हम एक स्मॉल एक मीडियम साइज की टीम को हायर करते हैं टू यू नो टू बिल्ड द सॉफ्टवेयर. उसके बाद जो हमारे आते हैं क्रिस्टल डायमंड, दिस टाइप वी विल यूज इन द लार्ज प्रोजेक्ट्स. लार्ज प्रोजेक्ट्स के लिए वी यूज दिस टाइप ऑफ मॉडल. सो दिस इज ऑल अबाउट द क्रिस्टल्स. क्रिस्टल्स क्या होते हैं, डिफरेंट फीचर्स एंड डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट्स के लिए क्रिस्टल कैसे काम करता है. ठीक है, तो दिस इज़ ऑल अबाउट फ्यू मॉडल्स ऑफ एजाइल डेवलपमेंट मेथड्स. सो इन द नेक्स्ट क्लास वी विल गोइंग टू सी फ्यू मोर टॉपिक्स विच इज लेफ्ट इन द चैप्टर नंबर 1 एंड आफ्टर दैट वी विल. सो वी हैव येलो, वी हैव येलो, वी हैव मोर लाइक क्रिस्टल्स, स्टेलेटोस, मतलब लाइक सो मैनी मॉडल्स ऑल्सो देयर. येलो इज आई डोंट थिंक सो इट्स अ पार्ट ऑफ दिस, right? So it's not the 3-1, we have lots of methods is also there, right? So सबके लिए सबके कितना ग्रुप के नंबर ऑफ पीपल्स के लिए, आई जस्ट गिव द एग्जाम्पल कि ये बहुत छोटे यू नो स्मॉल प्रोजेक्ट्स के लिए यूज़ होता है, ये मीडियम साइज के लिए बहुत ज़्यादा. फिर और यू नो डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्रिस्टल्स ऑल्सो देयर जो डिफरेंट डिफरेंट साइज के मॉडल्स के लिए यूज़ होता है. ठीक है, तो दिस इज ऑल अबाउट इट एंड वी हैव 2 or 3 टॉपिक्स विच इज लेफ्ट इन दिस चैप्टर, वी विल गोइंग टू कवर इन द नेक्स्ट क्लास. एंड वन मोर थिंग आई जस्ट वॉन्ट टू डिस्कस विद यू इज दैट कि दोज हु ऑलरेडी गेव NTNET एग्जाम इन डिसम्बर, सो दोज हु हैव द रिस्पॉन्स शीट या फिर आपके पास आपके क्वेश्चन पेपर है, सो प्लीज़ मेल अस ऑन द आइडिया ऑफ डाउट्स. डाउट्स वाली आईडी पे भी आप सेंड कर सकते हो एंड सपोर्ट यू कैन मेल इट अस टू द डाउट्स मेल आईडी, राइट? सो आपके पास जो भी क्योंकि जो दिसंबर में एग्जाम हुआ था, यस साक्षी, सो दिसंबर में जो एग्जाम हुआ था तो वी हैव आई थिंक 4 डिफरेंट सेट्स आई गेस,
क्योंकि दो दिन एग्जाम हुआ था तो इवनिंग एंड मॉर्निंग शिफ्ट में था, तो आई जस्ट वॉन्च कि हम डिफरेंट शिफ्ट्स के क्वेश्चंस भी हम यू नो सर्च करें. एंड जैसे कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऑलरेडी हो चुका है एंड सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग अभी चल रहा है, तो आई वॉन्ट कि जो लेटेस्ट, क्योंकि NTA ने अब तक एक ही पेपर कंडक्ट किया है. आई थिंक वेबसाइट से आपको मिल जाएगा डाउट्स की आईडी क्या है. आई डोंट रिमेम्बर इट, सो अदरवाइज आई विल हिमांशु सर विल टेल यू इन द नेक्स्ट क्लास. ओके, सो दोज हु हैव क्वेश्चन पेपर्स प्लीज मेल टू अस इन दिस ऑन दिस आईडी. ओके, थैंक यू सो मच, गुड इवनिंग, बाय बाय.